क्या आपके भी घर में ये गलती रोज हो रही है? वसाई के मुताबिक डायरेक्ट गैस फ्लेम पर पकी हुई रोटी या कोई भी चीज जानलेवा हो सकती है। तो रीजन जानने के बाद इसे हर किसी के साथ शेयर जरूर करना। 2011 में पब्लिश एक रिपोर्ट के मुताबिक डायरेक्ट गैस फ्लेम पर रोटी सेकने से एक्लामाइड केमिकल रिलीज होता है, जो एक कार्सिनोजेन है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में कैंसर का रिस्क बढ़ता है। 2010 की एक स्टडीज बताती है कि ओपन चूल्हे पर पके हुए खानों का गॉल ब्लैडर के कैंसर से कनेक्शन जरूर है। एनवायरमेंटल साइंस एंड टेक्नोलॉजी जर्नल में पब्लिश एक स्टडी के हिसाब से नेचुरल गैस स्टोव से हार्मफुल गैसेस जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड एंड नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, जिनकी वजह से कार्डियोवैस्कुलर डिजीज और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो सकती है। दिल्ली के श्री गंगाराम हॉस्पिटल के एक ऑन्कोलॉजिस्ट का कहना है कि हाई टेंपरेचर पे कुक फूड लंबे समय तक कंज्यूम किया जाए तो वो कैंसर का कारण हो सकता है। इसीलिए तवे पर पकी हुई रोटियों को ही खाना हमारे सेहत के लिए सही है। तो आज ही अपनी मम्मी को ये वीडियो दिखाइए, अगर वो भी ऐसी गलती करती है तो आज से उन्हें ये गलती करने से रोकिए और इसे सबके साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी अपने घरों में ये गलतियां होने से रोके। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमें फॉलो एंड सब्सक्राइब कर लीजिए।